अब तक आपने पढ़ा कि रघु नशे में वैशाली की तरफ धीरे धीरे अपने कदम बढ़ाता हुआ मंच से नीचे आ जाता है और जैसे ही वो वैशाली के करीब आता है वो अपने पास से खंजर निकाल के रघु की दिल वाले स्थान पर जो घुसा देती है। खंजर के घुसते ही रघु का सारा नशा एक बार में उतर जाता है और उसके सीने में जोरदार दर्द होने लगता है। वैशाली और राघव खुश हो रहे होते हैं कि रघु सीने हाथ रखे लड़खड़ाता हुआ वापस वैशाली के पास आता है और अपने पास से तलवार निकाल के वैशाली के गले तलवार से कट लगा देता है और जैसे वैशाली गले पर हाथ रखती हैं तो रघु अपनी तलवार को वैशाली के शरीर में घुसा देता है। रघु तलवार घुसा के जमीन पर गिर जाता है। रघु का शरीर हल्का नीला होने लगता है और चेहरा बेजान सा पीला हो जाता है। उधर वैशाली का चेहरा भी पीला हो जाता है और वो लखड़ाती हुई राघव के बाहों में गिर जाती हैं। अब आगे रघु खंजर पर लगे हुए जहर के कारण जल्द ही मर जाता है। इधर वैशाली गले पर कट के कारण तड़प रही होती है और उसके गले से तेजी से खून निकल रहा होता है। राघव की आंखों से भी आंसू बह रहे होते हैं। वैशाली राघव की बाहों में अपनी अंतिम सांसों को लेती है और राघव रोता हुआ वैशाली के शव को अपनी बाहों से उठाकर गले लगा लेता है और जोर जोर से रोने लगता है। राघव वैशाली से बहुत ज्यादा प्यार करने लग गया था। उसने सोचा नहीं था रघु को मारने के चक्कर में वो वैशाली को ही खो देगा। राघव जानता है कोई और इस जगह अपना अधिकार करने के लिए संघर्ष करे उससे पहले यहाँ का शासन वैशाली के विश्वास पात्र अधिकारी जो रघु के साथ उसको वहाँ की सारा पावर देता ताकि नागराज को शक भी नहीं हो और वहाँ उसका प्रभुत्व बना रहे, वो उसे यहाँ सब संभालने का कहकर वैशाली को अपने हाथों से बाहों में लेकर वहाँ से निकल जाता है। राघव वैशाली को लेकर वहां से निकलता हुआ उसकी यादों में खो जाता है, उस जगह से दूर चलता जाता है। हल्की बारिश हो रही होती है जो राघव को भिगोकर उसका दुख बांट रही हो। हल्का दुख भरी ध्वनि उसकी कानों में बज रही होती है और वो वैशाली की यादों में खोया रहता है। तेरी यादों का साया हर रात मेरे संग चलता है, खामोशियों की गलियों में दिल तुझे ही पुकारता है। हंसी तेरी अब भी इन आँखों में कैद कहीं, तू पास नहीं है फिर भी एहसास तेरा हर पल जलता है। वो बारिश की रातें, वो भीगी सी बातें, तेरा यूं चुपके से मेरा नाम लेना, आज भी वही लम्हे सीने में धड़कते हैं। पर तू नहीं है ये सच क्यों नहीं मानता ये दिल मेरा, चाहा था उम्र भर तेरा हाथ थामे रहना, किस्मत ने लिख दी जुदाई की दास्तां, हर सांस में बसती है तेरी ही खुशबू, फिर क्यों रह गया हूँ मैं तन्हाइयों के दरमियाँ। तेरी यादों का साया हर रात मेरे संग चलता है, खामोशियों की गलियों में दिल तुझे ही पुकारता है। तेरे खतों की स्याही आज भी गीली लगती है, जैसे अभी अभी तूने दर्द में लिखा हो। मेरी हर दुआ में तेरा ही नाम है, भगवान भी शायद अब मुझसे थक सा गया हो। तेरी तस्वीर से बातें पागलपन नहीं तो क्या है, टूटे हुए सपनों से अब रिश्ता सा हो गया है। जो कह न सका तुझसे वो गीत बन गया, मेरे दर्द ने ही अब मेरी पहचान बना ली है। अगर लौट आओ कभी तो कुछ कहना मत, बस चुपचाप मेरा हाथ थाम लेना, क्योंकि शब्दों से ज़्यादा तेरी मौजूदगी ही काफ़ी है मुझे जीना सिखा देने को। तेरी यादों का साया अब मेरी आदत बन गया, तेरे बिना जीना भी एक सजा बन गया। अगर इश्क यही है तो शिकायत कैसी, तेरा नाम ही अब मेरी आखिरी दुआ बन गया। राघव वैशाली को लेकर एक नदी के किनारे आ जाता है और उसकी विधिपूर्वक अंतिम क्रिया करता है। वो 1 महीने तक उसकी यादों में वही किनारे छोटी सी कुटिया में रह रहा होता है। क्या होगा राघव के साथ? अब क्या ट्विस्ट लेने वाली है उसकी जिंदगी?